हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज का क्वेश्चन है फाइंड द एवरेज ऑफ फर्स्ट 25 नंबर्स मल्टीपल ऑफ 5। एवरेज नंबर निकालना है लेकिन मल्टीपल हो 5 के। सो फॉर्मूला होता है हमारा सम इक्वल n प्लस 1 बाय 2 और मल्टीपल ऑफ 5 चाहिए हमें। n इक्वल 25 है, तो सम इक्वल 25 ब्रैकेट में 25 प्लस 1 बाय 2 इंटू 5। So 25 into 26 by 2 into 5, 2 से 26 13 टाइम्स से जाएगा और हमारा आंसर आया 65 इंटू 25। एंड एवरेज इक्वल सम ऑफ द नंबर डिवाइडेड बाय टोटल नंबर। टोटल नंबर हमारा 25 है, सो 25 डिवाइड हो जाएगा और हमारा एवरेज आया 65 आंसर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।